सर्कल। दोस्तों बहुत से लोग होते हैं जिन्हें रात में सोते समय खर्राटे आते हैं, जिनसे कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को तो डिस्टर्ब होता ही है और आपकी नींद भी पूरी नहीं होती है, जिसकी वजह से पूरा दिन आलस आलस जैसा गुजरता है। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं इस तरीके की गैजेट को, जो कि एक तरीके की स्नोर प्रिवेंशन टेक्नोलॉजी पर काम करता है। इसे आपको अपने फेस के नीचे की तरफ माउंट करना होगा, जो कि एक मैग्नेटिक अटैचमेंट के सहारे आसानी से किया जा सकता है, जिसके बाद ये आपको आराम देता है रात के सोते वक्त, जिससे कि आपके खर्राटे कम हो जाएंगे। साथ ही स्मार्ट ऐप सपोर्ट भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आपकी स्लीप एक्टिविटीज को ट्रैक करता है और कहीं ना कहीं ये आपको स्नोरिंग से तो बचाता ही है। तो सोते समय खर्राटे लेने वाले लोगों के लिए ये गैजेट बड़ा ही कमाल का रहेगा। तो दोस्तों कमेंट करके बताएगा कि दूसरों के खर्राटों की वजह से कभी आपकी नींद खराब हुई है।